ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. آج کی ملاقات میں میں انشاءاللہ تعالی کتاب و سنت کی روشنی میں ایصال ثواب کے موضوع پر گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا. ایصال ثواب کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی شخص کے انتقال کے بعد وہ کون سے اعمال ہیں یا وہ کون سی نیکیاں ہیں کہ جن کا اجر و ثواب انتقال کے بعد بھی اس کو پہنچ سکتا ہے. میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں سورۃ النجم کی ایک آیت تلاوت کی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کہ انسان کو وہی نیکیاں اور وہی اعمال نفع دیں گے جو کہ وہ از خود کرتا ہے، اس کی اپنی محنت اور اس کی اپنی کوشش، اس کے اپنے کیے ہوئے اعمال، اس کی اپنی کی ہوئی نیکیاں، یہی چیزیں ہیں جو اسے نفع پہنچاتی ہیں، فائدہ پہنچاتی ہیں، عالم برزخ میں بھی اور کل قیامت کے دن بھی. تو لہذا اس آیت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان جب تک زندگی ہے، جب تک حیات ہے، خود عمل کر لے، خود نیکیاں کر لے، اور وہ یہ نہ سوچے کہ میں اگر زندگی میں کوتاہی کروں گا میرے بعد میری اولاد نیکیاں کرے گی میرے حق میں، میری اولاد میرے حق میں اجر و ثواب کے کام کرے گی، تو اس طرح میری کوتاہیوں اور میری غفلت کی تلافی اولاد سے ہو جائے گی. ہرگز ہرگز انسان اس دھوکے میں مبتلا نہ ہو. اس لیے کہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ اولاد کی صورتحال ایسی ہے کہ آج اولاد والدین کے تعلق سے اس قدر بے وفائی کرتی ہے کہ نافرمان اولاد کو بسا اوقات اپنے والدین کی نماز جنازہ پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی، اور نافرمان اولاد ایسی بھی آج ہوتی ہے کہ ماں باپ میں سے کسی کا بھی انتقال ہو ان کا قرض ادا کرنے کی بھی فکر نہیں ہوتی، بلکہ ماں باپ کے انتقال کے فوراً بعد ان کا مال اور ان کی دولت بٹورنے میں اولاد لگ جاتی ہے، ماں باپ کو راحت پہنچانے کی اور انہیں سکون پہنچانے کی فکر نہیں ہوتی. اس لیے سب سے پہلے انسان کو چاہیے کہ جب تک اللہ تعالیٰ نے زندگی باقی رکھی ہے اپنی آخرت خود بنائے، اپنی آخرت کے لیے خود نیک اعمال کر لے. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. تاہم شریعت نے کچھ اعمال ایسے ضرور ذکر کیے ہیں کہ جن سے انسان انتقال کے بعد بھی فائدہ اٹھاتا ہے، اور جن نیکیوں کا اجر و ثواب اس کے انتقال کے بعد بھی اسے پہنچتا رہتا ہے. یہ دو طرح کے اعمال ہیں، دو قسم کے اعمال ہیں. پہلی قسم ان اعمال کی جو انسان کے اپنے عمل ہیں، انسان کی اپنی نیکیاں ہیں جن سے وہ انتقال کے بعد بھی فائدہ اٹھاتا ہے. انسان کے اپنے کیے ہوئے اعمال، انسان کی اپنی کی ہوئی نیکیاں جن سے وہ اپنی زندگی کے بعد بھی ان کے اجر و ثواب سے فائدہ اٹھاتا رہتا ہے. اور اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ مشہور حدیث ہے جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے
कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा माता लिंसान इन्क़ता अन्हु अमलुहु इल्ला मिन थलाथ, जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो उसके अमल का सिलसिला खत्म हो जाता है, उसकी नेकियों का सिलसिला रुक जाता है। इल्ला मिन सलास, हाँ तीन अमल उसके ऐसे हैं, तीन किस्म की नेकियां उसकी ऐसी हैं कि उसकी वफात और उसके इंतकाल के बाद भी उन नेकियों का अजर व सवाब जारी रहता है, उन नेकियों का अजर व सवाब उसे मिलता रहता है, पहुंचता रहता है। ये नेकियां क्या हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदकतिन जारिया, सबसे पहली नेकी कि मरने वाले ने अपनी जिंदगी में कोई सदक़े जारिया का काम किया हो तो ये सदक़े जारिया इसका अजर व सवाब मरने के बाद भी उसे पहुंचता रहता है। सदक़े जारिया किसे कहते हैं? देखो सदक़े की दो किस्में होती हैं। एक सदका वक्ती होता है कि कोई गरीब आपके पास आया और कहा कि अल्लाह के बंदे भूखा हों खिला दें, हमने उसे खिला दिया, एक वक्त का खाना हमने उसे खिला दिया, उसकी भूख मिट गई, ये सदका है, हमने सदका किया, लेकिन ये जारिया नहीं। सदके की एक दूसरी किस्म है जिसे सदके जारिया कहा जाता है, ऐसी नेकी गरीब के साथ ऐसा एहसान करें आप कि जिस जो एहसान हमेशा उस पर बाकी रहे। किसी गरीब की शादी आपने कर दी, किसी यतीम लड़की की शादी आपने करा दी, उसकी जिंदगी बन गई, किसी गरीब को आपने घर बना के दे दिया, छत ना थी आपने उसके लिए छत फराहम कर दी, ये सदक़े जारिया है जिसका अजर व सवाब हमेशा मिलता रहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंतकाल के बाद इंसान की जिन नेकियों का अजर व सवाब उसे पहुंचता है उनमें सदक़े जारिया है। सदक़े जारिया की शक्लें क्या हो सकती हैं? इब्ने माजा और बेहकी की रिवायत है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ही रावी हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े जारिया की शक्लें बताते हुए फरमाया कि मुसहफन वर्रथहू, कि मरने वाला कोई कुरान छोड़ गया है, कोई मुसहफ छोड़ गया है, और उसके बाद उसके घर वाले पढ़ते हैं, चूंकि उसका छोड़ा हुआ मुसहफ है, उसका छोड़ा हुआ कुरान है, घर वाले अपने लिए पढ़ रहे हैं, उन्हें उनके पढ़ने का अजर व सवाब भी मिलेगा, लेकिन चूंकि जैद के छोड़े हुए मुसहफ में पढ़ रहे हैं इसलिए जैद को भी उसका सवाब पहुंचेगा। मुसहफन वर्रथहू औ मस्जिदन बनाहू, या मरने वाले ने अपनी जिंदगी में कोई मस्जिद बनाई थी, मस्जिद तामीर की थी, अब उसके बाद भी उसके इंतकाल के बाद भी लोग इस मस्जिद में अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, जब तक ये मस्जिद कायम है और यहां इबादत हो रही है इसका अजर व सवाब उसको पहुंचता रहेगा। औ बैतन लिस्सबीली बनाहू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सदक़े जारिया की एक शक्ल यह भी हो सकती है कि मरने वाला अपनी जिंदगी में कोई मुसाफिर खाना बना दिया था, मुसाफिरों के आराम के लिए, मुसाफिरों की राहत के लिए, जैसा कि हम हिंदुस्तान के बड़े बड़े मशहूर शहरों में देखते हैं कि बाज़ अल्लाह वालों ने अपनी जिंदगियों में मुसाफिर खाने बना दिए और आज तक उन मुसाफिर खानों में कोई भी मुसाफिर थोड़ी देर आराम करने के लिए जा सकता है और जाकर वहां आराम कर सकता है। ये जो मुसाफिर खाने होते हैं ये मुसाफिर खाने भी सदक़े जारिया की एक शक्ल है। या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औ नहरन अजराहू, औ नहरन अजराहू, या मरने वाले ने अपनी जिंदगी में मरने से पहले कोई नहर जारी कर दी थी, पानी का इंतजाम कर दिया था, कुआं खुदवा दिया था, बोर डलवा दिया था कि उसके बाद लोग उसके पानी से सैराब हो रहे हैं। ये सब सदक़े जारिया की मुख्तलिफ शक्लें हैं। तो इंसान की अपनी नेकियों में पहली नेकी जो उसके इंतकाल के बाद ही उसे फायदा पहुंचाती है सदक़े जारिया की नेकी है। दूसरी नेकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औ इल्म युन्तफ़ऊ बिह, वो इल्म कि जिससे उसके इंतकाल के बाद भी फायदा उठाया जाए। यानी इंसान एक आलिम था, उसने अपनी जिंदगी में किताबें लिख दी और उन किताबों से उसके इंतकाल के बाद भी फायदा उठाया जा रहा है, या कि उसकी अपनी तकरीरें थी, उसका अपना इल्म था, उसके इंतकाल के बाद उसकी अपनी तकरीरों से फायदा उठाया जा रहा है।
تو علم سے انسان کے انتقال کے بعد بھی جتنے لوگ اس کے علم سے، اس کی کتابوں سے، اس کی تقریروں سے، اس کی تحریروں سے فائدہ اٹھائیں گے، ان کا اجر و ثواب اسے پہنچتا رہے گا. اولد صالح یدعو لہ، تیسرا عمل اور تیسری نیکی انسان کی جو اسے اس کے انتقال کے بعد بھی فائدہ پہنچاتی ہے، نیک اولاد جو اس کے حق میں دعا کرتی ہے. دیکھو دعا کسی کی بھی ہو، کسی بھی مومن کی دعا کسی بھی انتقال شدہ مومن کے حق میں فائدہ پہنچاتی ہے، لیکن یہاں ولد صالح یدعو لہ کو خصوصیت کے ساتھ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کر رہے ہیں، اس لیے کہ انسان کی اولاد اس کا اپنا عمل ہوتی ہے، انسان کی اولاد اس کا اپنا عمل ہوتی ہے، اس کی اپنی تربیت کا نتیجہ ہوتی ہے. تو نیک اولاد اگر دعا کر رہی ہے تو حقیقت میں انسان کا اپنا عمل ہے جو اسے فائدہ پہنچا رہا ہے. او ولد صالح یدعو لہ، تو دیکھو اعمال کی پہلی قسم یہ ہے کہ انسان کے اپنے کیے ہوئے عمل جو اس نے اپنی زندگی میں کیے، یہ اعمال، یہ تین اعمال اسے زندگی کے بعد بھی فائدہ پہنچاتے رہیں گے، ان کا ثواب اسے پہنچتا رہے گا. اعمال کی دوسری قسم ایسی ہے جو کسی بھی انسان کے مرنے کے بعد اس کے اقارب اور رشتہ دار کرتے ہیں، اس کے بچے کرتے ہیں، اور ان اعمال کا اجر و ثواب میت کو پہنچتا ہے. یہ کون سے اعمال ہیں؟ حدیثوں میں خصوصیت کے ساتھ چند نیکیوں کا ذکر ہے، چند اعمال کا ذکر ہے، ان میں سر فہرست صدقہ ہے، ان میں سر فہرست صدقہ ہے. چنانچہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ان امی افتلتت نفسها ولم تتکلم واظنها لو تکلمت تصدقت افاتصدق عنها. کہا کہ اللہ کے نبی، میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا اور ایسا انتقال ہوا کہ اسے بات کرنے کا موقع نہیں ہوا، گفتگو کرنے کا موقع نہیں ہوا. اللہ کے نبی، میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسے گفتگو کرنے کا موقع ملتا تو وہ ضرور صدقہ کرنے کا حکم دیتی، لہٰذا اللہ کے نبی، کیا میں اپنی ماں کی جانب سے صدقہ کروں تو یہ صدقہ اسے پہنچ جائے گا، اس کا اجر و ثواب اسے پہنچ جائے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں صدقہ کرو، صدقہ کرنے کا حکم دیا. اور مسلم شریف میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے ایسا ہی سوال کیا اپنے باپ کے سلسلے میں، کہا کہ اللہ کے نبی، میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے، کیا میں اپنے والد کی جانب سے صدقہ کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں کر سکتے ہو. تو اولاد کسی بھی انسان کی انتقال کے بعد اولاد اس کی جانب سے صدقہ کرتی ہے، وہ چاہے غریبوں کو کھلانے کی شکل میں، غریبوں کو پلانے کی شکل میں، غریبوں کو کپڑا پہنانے کی شکل میں، کسی بھی شکل میں صدقہ کرے، یہ صدقہ پہنچتا ہے. ہاں شرط یہ ہے دنوں کی تخصیص نہ ہو کہ چوتھے دن ہی، چالیسویں دن ہی، فلا دن ہی، ایک رسم کی شکل میں اس کو کرے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. دنوں کی تخصیص کے بغیر انسان جو ہے اپنے والدین کی جانب سے صدقہ کرے، یہ صدقہ پہنچتا ہے، یہ نیکی پہنچتی ہے. اور دوسرا عمل جس کے سلسلے میں احادیث سے ثابت ہے کہ اگر کسی کی بھی اولاد اس کے انتقال کے بعد یہ نیکی اور یہ عمل کرتی ہے تو اس کا اجر و ثواب متوفی شخص کو پہنچتا ہے، حج. چنانچہ بخاری شریف کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں قبیلہ جہینہ کی ایک خاتون آئی اور آ کر اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا اپنی ماں کے سلسلے میں یا اپنے والد کے سلسلے میں کہ اس نے حج نہیں کیا اور اس کا انتقال ہو گیا، تو لہٰذا اللہ کے نبی، کیا میں حج کر سکتی ہوں؟ ان کی نیابت میں میں حج کر سکتی ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بتاؤ کہ اگر تمہارے ماں باپ پر، تمہاری ماں پر یا تمہارے باپ پر کوئی قرض ہوتا تو کیا اس کی ادائیگی تم پر ضروری نہ ہوتی؟ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، ضروری ہوتی. تو کہا اللہ تعالیٰ کا قرض زیادہ حق رکھتا ہے ادائیگی کا، یعنی تم حج کر سکتی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حج کرنے کی نہ صرف اجازت دی بلکہ اپنے متوفی ماں یا باپ کی جانب سے باقاعدہ حج کرنے کا حکم دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اسی طرح ایک اور نیکی، ایک اور عمل جس کے سلسلے میں حدیثوں میں صراحت ملتی ہے، روزہ. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من مات وعلیہ صیام صام عنہ ولیہ، جس شخص کا انتقال ہو جائے
और उस पर कुछ फर्ज रोजे रहे हो तो उसके रिश्तेदार उसकी जानिब से रोजा रखेंगे। इसको बाज अहले इल्म ने हर किस्म के वाजिब और फर्ज रोजे में आम रखा है कि रमजान के रोजे भी हों, अगर इंतकाल हो गया रखे बगैर तो उसके रिश्तेदार कजा करेंगे। और बाज अहले इल्म ने इसको सिर्फ नजर के रोजों के साथ खास किया है कि अगर नजर के रोजे हों मईत पर तो उन रोजों की कजा जो है उसके रिश्तेदार कर सकते हैं। बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा रावी हैं कि एक खातून नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई और आकर अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, मेरी माँ पर एक महीने के रोजे फर्ज थे जो उसने रखे नहीं और इंतकाल कर गई, और बाज रिवायतों में सराहत है कि ये नजर के रोजे थे। तो कहा, अल्लाह के नबी, क्या मैं अपनी माँ की जानिब से ये रोजे रख सकती हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ रख सकती हो, अपनी माँ की जानिब से, माँ की जानिब से ये रोजे तुम रखा करो। तो लिहाजा रोजे भी हैं मईत के, मईत पर अगर फर्ज रोजे रहे हों मईत की जानिब से उसके रिश्तेदार ये रोजे भी रख सकते हैं, इनका अजर व सवाब भी मईत को पहुंचेगा। इसी तरह से मईत ने अपनी जिंदगी में नजर मानी थी सदका करने की, हज करने की या फिर रोजा रखने की, और इस नजर की वफा से पहले इंतकाल हो गया तो औलाद की और रिश्तेदारों की जिम्मेदारी बनती है कि वो मईत की जानिब से इस नजर को पूरा करें। चुनाची मुस्नद अहमद की रिवायत है, अब्दुल्ला बिन आमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह अन्हुमा रावी हैं, वो कहते हैं कि मेरे दादा आस बिन वाइल ने नजर मानी थी कि वो 100 ऊंट जबह करेंगे। आस बिन वाइल ये काफिर थे, ये मुशरिक थे, इन्होंने नजर मानी थी कि वो अल्लाह के रास्ते में 100 ऊंट जबह करेंगे। मुशरिकीन भी हालत कुफर में रहते हुए, हालत शिर्क में रहते हुए बहुत सारे मौकों पर अल्लाह ताला के लिए बहुत सारी इबादतें करते थे। यह और बात है कि उनके कुफर की वजह से, उनके शिर्क की वजह से ये इबादतें नाकाबिले कबूल होती थी। तो आस बिन वाइल ने नजर मानी थी कि वो अल्लाह के लिए 100 ऊंट जबह करेंगे, लेकिन इस नजर को पूरी करने से पहले इंतकाल हो गया आस बिन वाइल का, हालत कुफर में, हालत शिर्क में। तो आस बिन वाइल के दो बेटे थे, एक हिशाम और एक अम्र, और इन्हीं अम्र के बेटे अब्दुल्ला बिन अम्र हैं जो इस हदीस के रावी हैं। तो दोनों बेटों ने मिलकर यह तय किया कि बाप की नजर को हम पूरी करेंगे। तो दोनों ने बांट लिया, इन्होंने कहा कि 50 ऊंट मैं जबह कर देता हूं, 50 ऊंट तुम जबह करो। हिशाम ने अपने हिस्से के 50 ऊंट जबह कर दिए और अम्र इब्न अल-आस रजी अल्लाह अन्हु को अल्लाह ने हिदायत दे दी, वो इस्लाम ला लिए। तो उन्होंने जब अपने हिस्से के 50 ऊंट बाप की जानिब से जबह करने का इरादा किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए और जाकर अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, मेरे बाप ने नजर मानी थी कि वो अल्लाह के रास्ते में 100 ऊंट जबह करेगा, लेकिन नजर पूरी करने से पहले उसका इंतकाल हो गया तो मैंने और मेरे भाई ने 50-50 ऊंट बांट लिए। मेरे भाई हिशाम ने अपने हिस्से के 50 ऊंट जबह कर दिए। अब मैं अपने बाप की जानिब से अपने हिस्से के 50 ऊंट जबह करना चाहता हूं, क्या मैं जबह कर सकता हूं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मत करो, इसलिए कि बेफायदा है। आपने फरमाया, अम्मा अबूका फलौ अकर्र बित्तौहीद फसुमत वतसद्दक्त अन्हु लनफअहु ज़ालिक। कहा कि ऐ अम्र, तुम्हारा बाप अगर वो तौहीद का इकरार किया होता, मुवाहिद होता, मोमिन होता, और तब उसकी जानिब से तुम रोजा रखते, सदका करते, तो ये आमाल उसको फायदा पहुंचाते और इन आमाल का अजर व सवाब उसे पहुंचता, लेकिन वह हालत कुफर में मरा है तो फिर इस नजर को पूरा करना बेमाना है, इसका अजर व सवाब उसे पहुंचेगा नहीं। तो देखो, दो बातें इस वाकई से मालूम हुई। पहली बात यह मालूम हुई कि अगर मुवाहिद बाप है, मोमिन बाप है, उसने किसी चीज की नजर मानी थी, वो पूरी किए बगैर इंतकाल कर गया है, तो औलाद उसकी जानिब से नजर पूरी कर सकती है। वो रोजे की नजर हो, वो सदके की नजर हो, वो कुर्बानी की नजर हो। और दूसरी बात यह मालूम होती है कि अगर मुशरिक बाप काफिर बाप है, काफिर रिश्तेदार है, और उसने इस तरह की कोई नजर मानी थी तो उसकी जानिब से नजर पूरी नहीं की जाएगी, इसलिए कि इसका अजर व सवाब उसे पहुंचेगा नहीं, बेफायदा है। शिर्क की आग नेकियों को जलाकर खाकस्तर कर देती है।
तो भाइयों ये कुछ इबादतें हैं जिनके ताल्लुक से नस सरी और अहादीस आई हैं, तो इन बातों को हम अलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ के उमूम से मुस्तस्ना करेंगे। इंसान को वही आमाल फायदा देंगे, वही नेकियां फायदा देंगी जो कि उसने अपनी जिंदगी में की हैं। इस आयत के उमूम से ये नेकियां मुस्तस्ना होंगी, सदका है, हज है, रोजा है, नजर है। इसके अलावा ये आयत अपने उमूम पर बाकी रहेगी। इसके अलावा जो नेकियां हैं वो मईत की जानिब से हम नहीं कर सकते, कोई रिश्तेदार नहीं कर सकता। वरना अगर हम ये कहें कि मईत की जानिब से नमाज पढ़ी जा सकती है, मईत की जानिब से कुरान पढ़ा जा सकता है, मईत की जानिब से कुरान खानी की जा सकती है, तो फिर अलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ के माने क्या रह जाते हैं कि इंसान को वही आमाल फायदा देंगे, वही नेकियां फायदा देंगी जो खुद उसने की हो, उसकी अपनी मेहनत ही फायदा देगी। और इज़ा मातल इंसान इनक़ता अन्हु अमलुहु के माने क्या रह जाएंगे। आज देखिए हमारे मुआशरे में कुरान खानी और इसाले सवाब का बड़ा रिवाज है। जैसे ही इंतकाल हुआ और अभी लामयीत लाश घर ही में है कि लाश के घर में रहते हुए ही कई कुरान पढ़ के बख्श दिए जाते हैं। एक एक पारा ले लिया, 30 पारे 30 अफराद तकसीम कर लिए और कुरान पढ़ के बख्श दिया। और इंतकाल के बाद, तदफीन के बाद भी यह सिलसिला जारी रहता है कि मदरसे से हुफाज बुलाए जाते हैं, उलमा बुलाए जाते हैं, दावतों का एहतमाम होता है, उन्हें हदिये मिलते हैं और सब खूब कुरान पढ़ के जो है बख्शते हैं। मुआशरे में इसका रिवाज बहुत आम है, कुरान खानी और इसाले सवाब का। हम पहली बात यह कहते हैं कि कोई भी अमल हो उसकी मशरूयत के सिलसिले में हमें सबसे पहले यह देखना है क्या कुरान और हदीस में कहीं इसका तज़किरा मिलता है, या कम से कम अहदे सहाबा में इसका कहीं तज़किरा मिलता है। आप पूरा अहदे नबवी देख लो, पूरा अहदे सहाबा देख लो, पूरे अहदे नबवी में, पूरे अहदे सहाबा में कोई एक नजीर, कोई एक मिसाल आपको ऐसी नहीं मिलेगी कि किसी के इंतकाल पर सहाबा ने बैठकर इस तरह कुरान खानी की हो। कोई एक नजीर आपको नहीं मिलेगी। इसका रिवाज 2री सदी हिजरी के अवाखिर या 3री सदी हिजरी से हुआ। अहदे सहाबा में इसका सबूत हरगिज हरगिज आपको नहीं मिलेगा। और इमाम मालिक एक उसूल जिक्र करते हैं, उसे याद रखना, मालम यकुन यौम इदिन दीना फलन यकुन अल्यौम दीना। जो बात अहदे सहाबा में दीन का हिस्सा ना थी, अब वो बात कियामत तक कभी दीन का हिस्सा नहीं हो सकती। अगर ये नेकी होती तो इसकी जानिब सहाबा हमसे पहले सबकत करते, लेकिन सहाबा ने जब ये अमल नहीं किया है तो बात उम्मत में ये जो रिवाज चल पड़ा है, और भले से बड़े बड़े उलमा इसके कायल रहे हो, लेकिन अलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ का तकाजा यह है कि ये चीज नहीं होनी चाहिए। आज देखो इसकी वजह से उम्मत में कितनी बेतिदालियां हो रही हैं। एक शख्स मरता है, ऐसा शख्स कि जिसे कभी जिंदगी में कुरान पढ़ने की तौफीक नहीं हुई, कुरान सीखने की तौफीक नहीं हुई, कुरान से दूर रहा, कुरान से गाफिल रहा, मगर खूब दौलत थी उसके पास, माल था उसके पास, सरमाया था उसके पास। जैसे ही उसका इंतकाल हुआ, उसकी औलाद मदरसे के हुफाज को बुलाती है, मदरसे के उलमा को बुलाती है, दावत करती है, हदीये देती है, कई कई कुरान पढ़े जाते हैं, उनका सवाब उसे बख्शा जाता है। और वही बेचारा एक गरीब मरता है, ऐसा गरीब कि कुरान को ओढ़ना बिछोना बनाए हुए था जिंदगी में, कुरानी मजीद की तिलावत का पाबंद था, कुरानी मजीद का हाफिज था, कुरान पढ़ा करता था, लेकिन बेचारा गरीब है। उसके बाद उसकी औलाद के पास इतना माल नहीं, इतना पैसा नहीं कि वो मदरसे के हुफाज को बुलाए, उलमा को बुलाए, उनकी दावत करे, उन्हें हदीये दे। नतीजे में ना इसके घर कोई आता है, ना कुरान खानी होती है, ना इसाले सवाब होता है। सच्ची बात तो यह है माफ करें कि हमारे बहुत सारे मौलवियों ने इस चीज को बिजनेस बना रखा है, कमाई का जरिया बना रखा है, इसके सिवा और कुछ नहीं। एक मालदार जो कुरान से लाताल्लुक था, बेदीन था, बेनमाजी था, उसके लिए कुरान खानी हो रही है और कुरान कई कई कुरान पढ़ के बख्शे जा रहे हैं। और ये गरीब बेचारा जो कि दीनदार था, नमाजी था, कुरान से गहरा ताल्लुक था, और उसके लिए सब कुछ नहीं हो रही है,
ये बेतेदालियां खुद बताती हैं कि ये चीज दीन का हिस्सा नहीं हो सकती। तो भाइयों, उन आमाल पे इक्तिफा करें, उन नेकियों पे इक्तिफा करें जिन आमाल और जिन नेकियों का सबूत कुरान और हदीस से हमें मिलता है। और जान रखो, याद रखो कि सबसे ज्यादा मयीत और मुतवफा शख्स, कोई भी मुसलमान, सबसे ज्यादा जिस नेकी का वो मुस्तहिक है, जरूरतमंद है, वो है इस्तिग़फ़ार, वो है इस्तिग़फ़ार। लिहाजा हम अपने मुतवफ़ा रिश्तेदार हो या उनसे रिश्तेदारी ना हो, जो भी मुतवफ़ा अहले ईमान है, उनके हक में ज्यादा से ज्यादा इस्तिग़फ़ार करें। इस्तग़फ़िरु लिअख़ीकुम वसलू लहु तस्बीह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे। और कुरान मजीद कहता है والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, कि अहले ईमान की हर आने वाली नस्ल गुजरी हुई नस्लों के हक में, मुतवफ़ा नस्लों के हक में, वफात शुदा नस्लों के हक में ये दुआ करती है कि रब्बना अग़फिर लना वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिलईमान, परवरदिगारा हमें माफ़ कर दे, हमारे उन भाइयों को माफ़ कर दे जो ईमान की हालत में सबकत कर गए। याद रखना, मैयत सबसे ज्यादा जिस चीज की मोहताज होती है वो इस्तिग़फ़ार है। मरने वाला सबसे ज्यादा जिस चीज का जरूरतमंद होता है वो इस्तिग़फ़ार है। लिहाजा सबसे ज्यादा उनके हक में इस्तिग़फ़ार कर, اللهم اغفر له اللهم ارحمه कहे, اللهم ثبته بالقول الثابت कहे, या अपनी जबान में दुआ करें, ऐ अल्लाह ज़ैद की बख्शिश कर दे, ज़ैद को माफ कर दे, ज़ैद से दरगुजर फरमा, उसके दर्जात को बुलंद कर दे, उसकी कब्र को नूर से भर दे। अपनी जबान में ही सही दुआ करें। सबसे ज्यादा मैयत को जरूरत इस्तिग़फ़ार की होती है, ज्यादा से ज्यादा इस्तिग़फ़ार करें। अत्तहियात में भी हम दुआ कर दें, अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस्सालिहीन, हम पर सलामती है और अल्लाह के तमाम नेक बंदों पर सलामती हो। इबादुल्लाहिस्सालिहीन इसके अंदर इतना अमूम है, इसमें जिंदे भी आ गए, मुर्दे भी आ गए, सबके हक में हम दुआ करते हैं कि हम पर सलामती हो, अल्लाह के तमाम नेक बंदों पर सलामती हो। तो लिहाजा ज्यादा से ज्यादा दुआ एक ऐसा अमल है, दुआ एक ऐसी नेकी है जिसके जरिए से मुतवफ़ा अहले ईमान को हम ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचा सकें। उसका एहतमाम करें, गैर शरई काम ना करें और गैर शरई आमाल ना करें जो कि बिदात हैं, जिनका सबूत कुरान और हदीस हमें नहीं मिला करता है। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि परवरदिगार कहने वाले को और सुनने वालों को तौफीक अता फरमाए कि हम किताब व सुन्नत की रोशनी में ईसाले सवाब के काम को अंजाम दे सकें। अल्लाह करे, आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दु